यहाँ वहाँ हर तरफ खराटे मारना एक बहुत बड़ी समस्या है। इस खराटों की समस्या का 7 दिन में समाधान। प्राकृतिक जड़ी बूटियों से तैयार इस वीआईपी स्नोर केयर ऑयल का प्रतिदिन उपयोग करें। मैं बहुत खराटे मारता था। वीआईपी स्नोर केयर ऑयल का उपयोग करने के बाद अब मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ। चैन की नींद के लिए रोज उपयोग करें वीआईपी स्नोर केयर ऑयल। वीआईपी स्नोर केयर ऑयल, भूलना नहीं। वीआईपी स्नोर केयर ऑयल का उपयोग करें और पाइए चैन और आराम की नींद।